नमस्कार दोस्तों, ये योर फीडबैक माय हैप्पीनेस का एपिसोड नंबर 13 है। मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। योर फीडबैक माय हैप्पीनेस के एपिसोड में मैं आपके पिछले महीने के जो अच्छे फीडबैक आते हैं, जो आप यूट्यूब में मैसेज सेक्शन में मैसेज करते हैं, जिससे मुझे पता चलता है कि कौन कौन सी बीमारी में आपको आराम लग रहा है, कौन से पेशेंट्स ठीक हो रहे हैं। दोस्तों, सबसे पहला फीडबैक है मिलिंद सिंधे जी की तरफ से। उन्होंने 9 किलो वज़न अपना लूज़ किया है फाइटोलक्का बेरी मदर टिंचर और फ्यूकस मदर टिंचर की मदद से। तो फाइटोलक्का बेरी मदर टिंचर उन्होंने 20 बूंद आधे कप पानी में दिन में 3 बार लिया, और साथ में फ्यूकस मदर टिंचर 20 बूंद आधे कप पानी में दिन में 3 बार यूज़ की। और साथ ही साथ उन्होंने खाने पीने में जंक फूड बिल्कुल बंद कर दिया और स्वीट मतलब मीठा खाना बिल्कुल बंद कर दिया। सिंधे जी, इतना अच्छा फीडबैक देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, एक अच्छा फीडबैक है मुस्तफ़ा अनवर जी की तरफ से। उन्हें डाइजेस्टर टॉनिक जो कि शॉबे कंपनी की है वो मैंने बताई थी, और उसके बाद उन्होंने यूज़ की और बहुत अच्छा आराम लगा। उनका डाइजेस्टिव सिस्टम ठीक हो गया और एसिडिटी की प्रॉब्लम भी पूरी तरीके से ठीक हो गई है। दोस्तों, एक अच्छा फीडबैक है मुक्ता चंदा जी की तरफ से। सर, आपकी एसिडिटी वाला सिरप अपने मदर इन लॉ को उन्होंने दिया और बिल्कुल ठीक हो गई हैं। साथ में उन्हें कफ़ की प्रॉब्लम थी और कफ़ की मेडिसिन मेरी बताई हुई उन्होंने यूज़ की और उनको बहुत आराम है। तो थैंक यू सो मच। तो एक अच्छा फीडबैक है मूवी धमाका मूवी जी की तरफ से। मेरे रेगुलर व्यूअर हैं और बोल रहा है थैंक यू सो मच सर। मेरी ग्रैंड मदर को लगभग बॉडी में रिंगवॉर्म की प्रॉब्लम थी 1 साल से, और आपकी बताई हुई मेडिसिन सल्फर आर्सेनिक टेलुरियम और साथ में सोराइनम 200 और एसिड क्राइसो क्रीम यूज़ करने से 2 दिन में ही ईचिंग ठीक हो गई है। थैंक यू सो मच इतना अच्छा फीडबैक देने के। एक अच्छा फीडबैक है देव भूमि जी की तरफ से। सर, आपकी बताई हुई मेडिसिन यूज़ करने से बहुत सारी प्रॉब्लम ठीक हो चुकी है। थैंक यू सो मच इतना अच्छा फीडबैक देने के लिए। एक अच्छा फीडबैक है राम गोपाल यादव जी की तरफ से, और वो कह रहे हैं कि थैंक यू सो मच सर, आपकी कॉन्स्टिपेशन की वीडियो देखकर मैंने अपने फादर को मेडिसिन दी। लगभग 30 दिन हो गए हैं और दवाई इतनी फ़ायदा कर रही है कि फ़ादर आपसे मिलना चाह रहे हैं। थैंक यू सो मच, बिकॉज उनको लगभग 20 साल से कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम थी। थैंक यू सो मच इतना अच्छा फीडबैक देने के लिए। काफ़ी दिनों पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था फेयरनेस क्रीम फॉर वुमेन, जिसमें मैंने सनी की फेयरनेस क्रीम के बारे में जानकारी दी थी। उसी में एक अच्छा फीडबैक आया हुआ है सहीफ़ा जी की तरफ से, और वो बोल रही हैं कि 1 मंथ से यूज़ कर रही हूँ, रिज़ल्ट इज़ ऑसम। थैंक यू सो मच। तो एक अच्छा फीडबैक है पूर्णिमा जी की तरफ से। उनकी बच्ची को पेट में दर्द होता था और वोमिटिंग होती थी। मैंने उन्हें कोलोफाइलम 200 लेने के लिए बोला था, बच्ची को देने के लिए बोला था, और उससे बहुत आराम लगा है। थैंक यू बोल रही हैं। थैंक यू सो मच इतना अच्छा फीडबैक देने के लिए। एक अच्छा फीडबैक है पूनम जी की तरफ से। मैंने काफ़ी दिन पहले सब म्यूकोजा फाइब्रोसिस पे वीडियो डाला था। अगर आप गुटखा खाते हैं और आपका मुंह नहीं खुलता तो मुंह कैसे खुले, इससे रिलेटेड कुछ मेडिसिन बताई थी, होम्योपैथिक मेडिसिन बताई थी। तो वो वीडियो उन्होंने देखा था। उनके एक रिश्तेदार को प्रॉब्लम थी, उन्होंने वो कॉम्बिनेशन यूज़ किया और साथ में कैलेंडुला मदर टिंचर भी दी, क्योंकि उनके मुंह में घाव भी था। और 22 दिन में कैलेंडुला मदर टिंचर और उस कॉम्बिनेशन से 22 दिन में मुंह खुलने लगा और घाव भी ठीक हो गया। थैंक यू सो मच इतना अच्छा फीडबैक देने के लिए। एक अच्छा फीडबैक है मुक्ता जी की तरफ से। उनको दर्द बहुत होता था पूरे शरीर में, RA फैक्टर पॉजिटिव था। मैंने R11 बताई थी और साथ में एक्टिया स्पाइकेटा बताई थी और साथ में स्टेलेरिया मीडिया बताई थी, और ये सब मेडिसिन लेने के बाद वो जो पेन किलर खा रही थी अब वो ज़रूरत नहीं पड़ती और दर्द नहीं होता। मेडिसिन खा रही हैं, आराम है। थैंक यू सो मच इतना अच्छा फीडबैक देने के लिए। एक अच्छा फीडबैक है लाल चानी जी की तरफ से। उनको लीवर संबंधित प्रॉब्लम थी, SGPT SGOT बढ़ा हुआ था। मेरी बताई हुई मेडिसिन से अब सभी प्रॉब्लम ठीक हो गई हैं, और ये मेडिसिन मैंने उनको व्हाट्सएप में बताई थी, तो काफ़ी आराम लगा है। एक अच्छा फीडबैक है रुद्र नारायण राय जी की तरफ से। उनको रोमेटॉइड आर्थराइटिस है और सियाटिका भी है। दर्द के लिए वो R11 और R71 एक साथ ले रहे हैं। मुझे काफ़ी आराम मिला है। थैंक यू सो मच इतना अच्छा फीडबैक देने के लिए। तो एक बहुत ही अच्छा फीडबैक आया हुआ है सलमान जी की तरफ से। उनके भाई को गाल ब्लैडर स्टोन था, 4 mm का। डॉक्टर ने ऑपरेशन के लिए बोला था, लेकिन उन्होंने 2 महीने मेरी गाल ब्लैडर स्टोन वाले वीडियो में दी गई मेडिसिन यूज़ की और गाल ब्लैडर स्टोन
घुल गया है और अब पूरी तरीके से ठीक हो गया है। थैंक यू सो मच इतना अच्छा फीडबैक देने के लिए। एक अच्छा फीडबैक है नीलोफर खान जी की तरफ से। सर नेमो कॉम्बिनेशन 6 महीने से ले रहा हूँ, बहुत आराम है मुझे, लेकिन 6 महीने से लेने से कोई साइड इफ़ेक्ट तो नहीं होगा। सबसे पहले फीडबैक देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दूसरा कि बिल्कुल भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। एक अच्छा फीडबैक है प्रीमा जी की तरफ से। थैंक यू सो मच। मैंने आपकी मेंसोल टॉनिक यूज़ की और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा फील हो रहा है। वीकनेस वगैरह ठीक हो गई है, कमर दर्द में आराम है और मेंसेस भी नॉर्मल है। थैंक यू सो मच। एक अच्छा फीडबैक है फरहान खान जी की तरफ से। उनको सोराइसिस की प्रॉब्लम है, लगभग 5 साल से ये प्रॉब्लम है। R65 और R21 वो लगभग 3 महीने से यूज़ कर रहे हैं, उन्हें बहुत आराम है। थैंक यू सो मच इतना अच्छा फीडबैक देने के लिए। एक अच्छा फीडबैक है अंजना जी की तरफ से। थैंक यू सो मच सर, मेरी बेटी को कोल्ड एंड कफ था, अब ठीक हो गया है। तो एक अच्छा फीडबैक है रिंकेश जी की तरफ से। उनके एक पेशेंट थे जिनको एलर्जी की प्रॉब्लम थी, बार बार सीवियर कफ की प्रॉब्लम हो जाती थी। ट्यूबरकुलिनम 1M सिर्फ उन्होंने एक बार, जस्ट वंस इन अ मंथ दी, एक बार 1 महीने में दी और उनकी प्रॉब्लम बिल्कुल ठीक हो गई है। थैंक यू सो मच इतना अच्छा फीडबैक देने के लिए। ये था योर फीडबैक माय हैप्पीनेस का ये एपिसोड। आशा करता हूँ कि आपको बहुत सारी नॉलेज मिली हो कि कौन कौन सी बीमारी में होम्योपैथिक बहुत अच्छा फ़ायदा करती है और इस नॉलेज को आप लेंगे और इसका उपयोग भी आप करेंगे। दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया तो उसको दबाना बिल्कुल भूलिएगा। यहाँ पर एक लड़का का सब्सक्राइब का बटन दिया गया तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही नॉलेजेबल होम्योपैथिक रिलेटेड, डिसीज़ रिलेटेड वीडियोज़ लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों अगर आपको किस तरह की बीमारी है तो मेरे चैनल में जाके बीमारी के बारे में जान सकते हैं, उसके होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जान सकते हैं। तो उससे नीचे एक शेयर की बटन देगी तो अपने फेसबुक व्हाट्सएप अकाउंट में ज़रूर इस वीडियो को शेयर करिएगा और नीचे कमेंट सेक्शन है, मैसेज ज़रूर करिएगा। दोस्तों इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। थैंक यू सो मच।